हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ सुमैया। ये वीडियो एक पर्सनल व्लॉग है। इसमें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी हमारा हेली राइड। ये आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है ऑन द ओकेशन ऑफ दशहरा। एंड ये हेली राइड का लास्ट डेट है 17 अक्टूबर और इसका टिकट है 3500 रुपीज़ पर पर्सन। बिलो 2 ईयर्स द राइड इज़ फ्री। अबाउट 2 ईयर्स से लेके आप जितने एज के भी हो आपको 3500 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे इस हेली राइड को एंजॉय करने के लिए। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं ताकि आप लोग हमारा हेलीकॉप्टर राइड और थोड़ा करीब से जान सको। बोलो कहाँ है आप? हेलीकॉप्टर राइड, आर यू एक्साइटेड? थैंक यू। दिखता है आए वाला। तज्जू, अरे तज्जू, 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 स्मिया, तज्जू को हेलो। doorway la నేను అమ్మ వెళ్ళున్నాను నేను.
काय सर अरे